मेरी एक मेरी फेवरेट लैंग्वेज पंजाबी है, तो मैं पंजाबी से स्टार्ट करूँगा। कहंदी नहीं हसाना तेनू मैं कदे, ना कदे भी रोन देना, नहीं जगाना तेनू मैं कदे, ना कदे भी सोन देना, नहीं डुबन देना तेनू किसी दी यादा विच, ना किते भी खोन देना, नहीं बनाउना तेनू कदे आपदा, ना कदे किसी दा होन देना। और एक गजल, मतलब देखिएगा कि मेरे दिल से याद तुम्हारी निकल जाए और मैं चाहता हूँ कि सारी निकल जाए। मेरे दिल से याद तुम्हारी निकल जाए और मैं चाहता हूँ कि सारी निकल जाए। तेरी ना समझी का दुख मैं कुछ यूँ भुगत रहा हूँ, कोई महज थूकने जाए और कोई बीमारी निकल जाए। मेरे दिल से याद तुम्हारी निकल जाए और मैं चाहता हूँ कि सारी निकल जाए। तेरी ना समझी का दुख मैं कुछ यूँ भुगत रहा हूँ, कोई महज थूकने जाए और कोई बीमारी निकल जाए। मैंने हमको आगे इस तरह से सोचा था, दफ्तर को मैं लेट होता रहूं और बस तुम्हारी निकल जाए। तेरे मेरे कदम कुछ यूं रुकने थे, बस कदम हमारे रुके और दुनिया सारी निकल जाए। किसी और की महक यूं बुरी सी लगती है, शायद तेरी खुशबू से ही मेरी ईमानदारी निकल जाए। ये मक्ता देखिएगा के आखिरी शेर गजल का। और मैं उसे याद भी तो दोस्त इस चाह से करता हूँ, मैं उसे याद भी तो दोस्त इस चाह से करता हूँ, करते करते यही नौकरी सरकारी निकल जाए। मैं उसे याद भी तो दोस्त इस चाह से करता हूँ, करते करते यही नौकरी सरकारी निकल जाए। और एक छोटी सी गजल हो रहा है, और ऐसे है कि कुछ नहीं किसी नए की तलाश में था वो, और मेरा थोड़ा अंदाज पुराना था। कुछ नहीं किसी नए की तलाश में था वो और मेरा थोड़ा अंदाज पुराना था। सुना है कुछ बातों पर उसने धूल घेर दी है, और मेरे पास जो था उसका वो राज पुराना था। रंगों के रंगीन जहान में कुछ रंगीन सा चाहिए था उसे, और मेरा ठहरा बेरंग हर अल्फाज पुराना था। वो कभी तो मुझे समझेगा, मैं इसी आरजू में रहा, बस इसी बात पर मैं उससे नाराज पुराना था। मक्ता देखिएगा कि आखिरी शेर गजल का। वो कभी तो मुझे समझेगा, मैं इसी आरजू में रहा, बस इसी बात पर मैं उससे थोड़ा नाराज पुराना था। उसका भी कुछ मेरे साथ अब मन नहीं रहा, और मेरा भी उससे कुछ बातों पर एतराज पुराना था। एक गजल हो रहा है, ये सच है तेरे नाम का मैं गुनहगार था, मगर है दोस्त मैं भी पूरा वफादार था। ये सच है तेरे नाम का मैं गुनहगार था, मगर है दोस्त मैं भी पूरा वफादार था। जिस दौर तेरी मोहब्बतें अपनी हदें लांघने लगी, उस दौर में भी शेफता तेरा बेशुमार था। शेफता मीन्स आशिक होता है। जिस दौर तेरी मोहब्बतें अपनी हदें लांघने लगी, उस दौर में भी शेफता तेरा बेशुमार था। मैं सब कुछ सुन रहा हूँ, इसकी तुझे आहट नहीं हुई, तेरे हर कदम से मैं भी पूरा खबरदार था। तूने जो इश्क किया उसे नादानी कहते हैं, पर मुझे जो हुआ वो पूरा तजुर्बेकार था। तूने जो इश्क किया उसे नादानी कहते हैं, मगर मुझे जो हुआ वो पूरा तजुर्बेकार था। मक्ता देखिएगा कि मेरी खामोशी का सबब फकत तू ही नहीं है। इस्तराब आएगा इसमें एक शब्द, इस्तराब का मतलब होता है बहुत दुख। तेरी खामोशी, मेरी खामोशी का सबब फकत तू ही नहीं है, तेरे इस्तराब का मैं भी पूरा जिम्मेदार था। एक एक दो शेर हो रहा है, उसके बाद मैं अपनी जगह लूंगा। तुम्हें जहर नहीं मरहम निकालना था, तुम्हें जहर नहीं मरहम निकालना था, और जितना निकल गया उससे थोड़ा कम निकालना। तुम्हें जहर नहीं मरहम निकालना था, और जितना निकला उससे थोड़ा कम निकालना था। और तुमने आधी बातें बताकर मुझे तोड़ क्यों दिया, तुम्हें पूरी बात बताकर मेरा दम निकाला। तुम्हें जहर नहीं मरहम निकालना था, और जितना निकला उससे थोड़ा कम निकालना था। और तुमने आधी बातें बताकर मुझे तोड़ क्यों दिया, तुम्हें पूरी बात बताकर मेरा दिल निकालना था। एक शेर और, उसके बाद मैं अपनी जगह लूंगा। एक दो लाइन का शेर है, तुम कमाल की जवानी ले आए,
फिर क्यों साथ ना दानी ले आए। बस ये शेर था। एक छोटा सा शेर, फिर मैं उसके बाद अपनी जगह लूँगा। इसमें सीना चाक वर्ड आएगा, यानी कि छाती चीरने वाला दुख। अपना सीना चाक करके किसी की ज़िंदगी बना रहा हूँ मैं, उसे खुद से दूर कर रहा हूँ कि उसे सब कुछ बता रहा हूँ मैं। अपना सीना चाक करके किसी की ज़िंदगी बना रहा हूँ मैं, उसे खुद से दूर कर रहा हूँ कि उसे सब कुछ बता रहा हूँ मैं। मेरी खुशी तो महज उसे खुश ही देखने में थी ना, फिर क्यों सबके सामने अपनी खुशियाँ छुपा रहा हूँ मैं।